खांसी और गले की खराश के लिए तुलसी अदरक काढ़ा। खांसी हो या गला बैठा हो, ये नुस्खा इतना असरदार है कि पहली बार में फर्क नजर आएगा। आप 1 कप पानी में 5 तुलसी के पत्ते, 1 छोटा टुकड़ा अदरक और 2 काली मिर्च डालें। इसे उबालें जब तक पानी आधा न रह जाए। फिर थोड़ा शहद मिलाएं और गरम गरम पिएं। आप ये जरूर करके देखें, पहली ही बार में आराम महसूस होगा। ऐसे और घरेलू नुस्खों के लिए इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।